यार बस कर आंचल, ये क्या गंदगी मचा रखी है। अभी अभी तो गाड़ी धुलवा कर लाया हूँ। अरे रिलैक्स यार, इतना टेंशन क्यों ले रहे हो? अरे यार टेंशन क्यों ना लूं, पूरी सीट पर तो चिप्स फैला दिए। अब फिर से गाड़ी वैक्यूम करानी पड़ेगी। अब ना टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैंने तुम्हारे लिए ऑर्डर किया है कॉर्ड टाइफोन कॉर्डलेस वैक्यूम क्लीनर। ये एक कॉर्डलेस वैक्यूम क्लीनर है, मतलब कोई वायर की झंझट नहीं। इसमें है अप टू 18,000 kPa पावर सेक्शन, जो कार की सारी धूल और क्रम्स सेकंड्स में साफ कर देता है। इसमें 3 एडजस्टेबल सेक्शन मोड्स है, जिससे आप जरूरत के हिसाब से क्लीनिंग कर सकते हो। और सबसे अच्छी बात, टाइप सी फास्ट चार्जिंग और लॉन्ग लास्टिंग बैटरी है। वाह यार, अब तो तू चाहे कितना भी चिप्स खा सकती है। अब तुम शिकायत मत करना।